بسم الله الرحمن الرحيم ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه ان الله بالغ امره قد جعل الله لكل شيء قدرا لی خمسۃن اطفی بہا ہر الوبا الحاطمہ المصطفیٰ والمرتضیٰ وابناہما والفاطمہ انی ما خلقت سماء مبنیۃً ولا ارضاً مدہیۃً ولا قمراً منیراً ولا شمساً مزیۃً ولا فلکاً یدور ولا بحراً یجری ولا فلکاً یسری الا فی محبت ہؤلاء الخمسۃ الذین ہم تحت الکساء صلوات وہ شجرے کا حق بھی ادا کر رہا ہے وہ شجرے کا حق بھی ادا کر رہا ہے جو بندہ علی سے وفا کر رہا ہے وہ شجرے کا حق بھی ادا کر رہا ہے جو بندہ علی سے وفا کر رہا ہے اور نہیں کوئی شیعہ نمازوں کا منکر یہ حرکت کوئی دوسرا کر رہا ہے نماز امر ہے اور اولی الامر حیدر عبادت سے کس کو جدا کر رہا ہے برے والا والا تھوڑی سی زیادہ توجہ چاہتا ہوں شعر پہ لگا کے عزاداریوں پہ تو فتوے بھلا سوچ کس کو خفا کر رہا ہے اور ان دو مصروں پہ ہر وہ عزادار واجب سمجھ کے بولے جس کے عقیدے میں بطول کے مجرم پہ تبرہ صرف تبرہ نہیں اس کا دین ہے بھلا سوچ کس کو خفا کر رہا ہے بھلا سوچ کس کو خفا کر رہا ہے اور کرے نہ جو زہرا کے دشمن پہ لعنت تو پھر اس پہ لعنت خدا کر رہا ہے عزیزان گرامی یہ دنیا اس وقت تو پھر اس پہ لعنت خدا کر رہا ہے یہ دنیا اس وقت بھجن سات بڑے ٹکڑوں میں تقسیم ہے جنہیں بر اعظم کہا جاتا ہے ان بر اعظموں میں سات بر اعظموں میں ایک پہ برف ہے جس پہ آبادی تقریباً نہ ہونے کے برابر ہے باقی دنیا کے 193 ممالک انہی 6 بر اعظموں پہ آباد ہیں جن پہ کل آبادی لکھی گئی ہے بتائی گئی ہے اور آج موجود بھی ہے ماہرین لسانیات کے مطابق لینگویج ایکسپرٹس کے مطابق ان 6 بر اعظموں میں 193 ممالک میں لگ بھگ 6.5 سے 7 ہزار زبانیں بولی جاتی ہیں ہر زبان کا اپنا لہجہ ہے ہر زبان کا اپنا رنگ ہے ہر زبان کا اپنا ڈھنگ ہے ہر زبان کا اپنا اسلوب ہے ایک زبان کا حرف دوسری زبان سے نہیں ملتا دوسری زبان کا لفظ تیسری زبان سے نہیں ملتا تیسری زبان کا قاعدہ چوتھی زبان سے نہیں ملتا اور چوتھی زبان کی گرامر پانچویں زبان سے نہیں ملتی ہر زبان کے اپنے الفاظ ہیں ہر زبان کی اپنی ڈکشنریز ہیں ہر زبان کے اپنے نام ہیں اب کون کتنا بیدار ہے یہ اسی بات سے پتہ چلے گا عین ممکن ہے کوئی اور زبان بولنے والا لفظ ایڈم کہے اور دوسری زبان والا نہ سمجھے کہ اس نے جناب آدم کی بات کی ہے یہ بھی ممکن ہے بولنے والا جیکب کہے سننے والے کو نہ پتہ چلے یہ حضرت یعقوب کی بات کر رہا ہے یہ بھی ممکن ہے کہ بولتے بولتے بندہ ڈینیل کہے اور سننے والے کو نہ پتہ چلے یہ حضرت دانیال کی بات کر رہا ہے اور بورے والا والو یہ بھی عین ممکن ہے کہ بولنے والا جیتھرو کہے اور سننے والے کی سمجھ میں نہ آئے کہ یہ نبی خدا جناب شعیب علیہ السلام کی بات کر رہا ہے بیداری کا پتہ بولنے سے چلتا ہے توجہ سے چلتا ہے اللہ جانے اب کون کتنا بولے گا کتنی بلندیاں ہیں میرے مولا علی کے نام میں علی کا نام عربی میں لو تب بھی علی ہے فارسی میں لو تب بھی علی ہے اسپینش میں لو تب بھی علی ہے فرینچ میں لو تب بھی علی ہے اٹیلین میں لو تب بھی علی ہے اردو میں لو تب بھی علی ہے اب اللہ جانے کون بولے گا کون نہیں بولے گا کس کی زبان غدیر کی مٹی سے بنی ہے کس کی نہیں بنی اس جملے سے پتہ چل جائے گا کائنات کا ہر نام ہر مقام پہ
किसी न किसी जुबान का मोहताज है और कायनात की हर जुबान हर मुकाम पे मेरे मौला अली के नाम की मोहताज है। हर अली वाला बोलेगा, हाथ उठा के बोलेंगे, गदीरी होके बोलेंगे। माहौल बेदार है अल्हम्दुलिल्लाह। इस मुकद्दस मकाम पे मेरी बिल्कुल पहली हाजिरी है और मैं मुत्तसिल करके चार मिसरे आपकी बारगाह में पढ़ना चाहता हूँ। वक्त इतना कम है कि कोई मजीद बात हो ही नहीं सकती। जितना मेरा वक्त है मैं कोशिश करूँगा 14 मिनट में अपनी ड्यूटी को फजाइल ही पे तमाम कर दूँ। अंधेरे ख़त्म होते हैं, उजाले बोल पड़ते हैं। वो जुबान सलामत रहे जो कहे बगैर बोलती है, यही शान है अली वाले की। अंधेरे ख़त्म होते हैं, रजब चूँकि जारी है, जहाँ जहाँ रजब का जश्न इन्हीं चार मिसरों से मैंने आगाज़ किया है, दूसरे मिसरे पर मुझे मेरे हिस्से की खैरात मिलती रही है। अब यहाँ मैंने माहौल देखना है आप इस मिसरे को कितना समझेंगे। मैंने कहा अंधेरे ख़त्म होते हैं, और इम्तिहान भी है आपका दूसरा मिसरा। अंधेरे ख़त्म होते हैं, उजाले बोल पड़ते हैं, अली का नाम आता है तो शजरे बोल पड़ते हैं। वो हाथ बुलंद हो गए हैं जो अली के नाम हैं, वो हाथ बुलंद हो गए हैं जो अली से खैरात लेते हैं। बुजुर्गों के हाथ बुलंद हैं, पीछे से भाइयों के हाथ बुलंद हैं, ये गदीरी होने की दलील है। अंधेरे ख़त्म होते हैं, उजाले बोल पड़ते हैं। रजब चूँकि कंटिन्यू है ना, पता तो चले बुरे वाला वालों ने जश्न कैसे मनाए हैं। मैं चौथा मिसरा पढ़ूंगा और इसका काफिया देखिएगा, काफिया जितना समझ में आए कम अज कम इतना मेरे साथ जरूर बोलिएगा। अंधेरे ख़त्म होते हैं, उजाले बोल पड़ते हैं, अली का नाम आता है तो शजरे बोल पड़ते हैं, और मोहब्बत जिस्म और आजा की कब मोहताज होती है, अली का प्यार हो दिल में तो गूंगे बोल पड़ते हैं। बोलना चाहिए, बोलना चाहिए, आप क्यों में जुबाने हैं, हाथ उठा के बोलो हैदरी। सारे बोले, सारे क्या कहने, मालिक आपकी इन समातों को सलामत रखे। अली का प्यार हो दिल में, मोहब्बत के अपने कायदे हैं, मोहब्बत के अपने कानून हैं, मोहब्बत जिस्म और आजा की कब मोहताज होती है। अली का प्यार हो दिल में, चूंकि माहौल ऐसा रहा पीछे जश्न का, दरमियान में 15 रजब की एक मखसूसी थी, रजब में ज़्यादातर जश्न के हवाले से ही ड्यूटियां दी जाती हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा मालिक के जश्न में हाजिरियां थीं, तो मैं उसी तरह, चूँकि यहाँ मुझे अंदाज़ा हो गया कि कोई ऐसी ज़रूरत ही नहीं कि तकल्लुफ का कोई जुमला बोला जाए। आप जो यहाँ तशरीफ़ लाए हैं, पहले दो मिसरे आपके लिए, और जो नहीं आए अगले दो मिसरे उनके लिए, आसार बन गए हैं हलाली की ईद के। अगले मिसरे में बुरे वाला वालों मैं तुम्हारा अकीदा पढ़ने लगा हूँ। मालिक दर्जात बुलंद फरमाया, अल्लामा नासिर अब्बास कहा करते थे मजालिस में जुबानें नहीं बोलती, बंदों के अकीदे बोलते हैं। मालिक उनके दर्जात इससे ज़्यादा बुलंद फरमाए जहाँ आज वो जलवा अफरोज हैं। मैंने कहा आसार बन गए हैं, अकीदा हो तो दूसरे मिसरे पर बोलिएगा, आसार बन गए हैं हलाली की ईद के, जाएंगे सारे बज़्म से जन्नत खरीद के। जन्नत के मालिकों का जिक्र है, जो खरीदेगा वो तो बोलेगा, जो खरीदेगा वो तो बोलेगा। आसार बन गए हैं हलाली, मजलिस हो, जश्न हो, मालिक का जिक्र हो, आप खुश होके आते हैं, दोस्तों को भी साथ लाते हैं, कुछ मजबूरी से नहीं आ पाते, कुछ जानबूझ के नहीं आते, मैं भी नहीं जाऊंगा, साथ वाले को भी नहीं लेके जाऊंगा, जो जानबूझ के बिलफेल पर्पजली नहीं आता वो क्यों नहीं आता। आसार यहाँ हुसैन आबाद है तो बंदा चुप नहीं रहेगा। आसार बन गए हैं हलाली की ईद के, जाएंगे सारे बज़्म से जन्नत खरीद के, और लेकिन ये फैसला भी अटल है जहान में, आते नहीं है जिक्र में बच्चे यजीद के। हर अली वाला बोलेगा, हर अली वाला बोलेगा, जी बिस्मिल्लाह, मालिक कबूल फरमाए, जी मालिक कबूल फरमाए। लेकिन ये फैसला भी अटल है जहान में, आते नहीं है जिक्र में बच्चे यजीद के। अगला मिसरा भी, अब आपने माहौल वो बना दिया जो मुसालमे में होता है, मुशायरे में होता है। पढ़े लिखे हबाब हैं, और पढ़ा लिखा होता ही वो है जिसका अली इमाम होता है। सारे अल्हम्दुलिल्लाह लिटरेसी रेट पे हैं, सारे पढ़े लिखे हैं मेरे सामने, तो मैं मुशायरे मुसालमे वाले अंदाज में बैक टू बैक कतात पढ़ रहा हूँ। यहाँ गुंजाइश ही कोई नसर करने की, लेकिन ये मिसरा उस बादशाह का है, चूँकि रजब भी है उन खुशियों को भी शामिल करते हैं, जो देखने में छोटा है। बुरे वाला वालों तुम्हें नहीं समझ आई मैंने क्या कहा,
चलें चलें, जो शामिल नहीं हुए, मैं अल्हम्दुलिल्लाह चार किताबें पढ़ रखी हैं मैंने, मेरे अकीदे में अदादार की तौहीन कोई नहीं। फलाँ नहीं बोलता, फलाँ नहीं बोलता, क्यों नहीं बोलते, हलाली बोलता है, हरामी नहीं बोलता, बातें ठीक हैं, लेकिन ये बातें मजलिस वाली नहीं, चौक वाली हैं। यहाँ आता ही हलाली है, यहाँ बैठता ही अदादार है। चौथे मिसरे में बच्चे भी बोलते हैं, जहाँ जहाँ ये चार मिसरे मैंने पढ़े, ये बात मैंने लाजम कही है कि चौथे मिसरे पर माइंड सेट होता है, बच्चे भी बोलते हैं। लुत्फ तब आता है अदबी लोगों में पढ़ने का, लिटरेचर समझने वालों में पढ़ने का, जब पहले दूसरे मिसरे से कोई हमसफर हो जाए। और एक साइकेट्रिस्ट ने कहा था, कोई किसी से कितना प्यार करता है जितना उसके हक में बोलता है, उसका बोलना बताता है वो कितना प्यार करता है। पहला पहला मिसरा भेजने लगा हूँ, जो जितना चाहता है, जो जितना प्यार करता है उतना बोलेगा। साहिल रजा के लिए उसने नहीं बोलना, ना मेरे कलाम के लिए बोलना है। असगर ने पैर रख दिया बैयत के हल्क पर। नहीं नहीं, बंदे पीछे रह गए यार, क्या बेसाख्ता हाथ बुलंद हुए हैं, क्या बेसाख्ता, आप तो शायर हैं, क्या कहने आपके, मालिक जवानी सलामत, सुभान अल्लाह। ये हाथ उठा के बोले हर अली वाला, हाथ उठा के बोले हर अली वाला, सुभान अल्लाह। असगर ने पैर रख दिया, असगर का अली होना दिखाई दे तो मेरे साथ आपने बोलना है, आखिरी अदादार तक आपका हाथ गदीर वाले की खैरात है, आपने सबूत देना है। असगर ने पैर रख, मेरे नौ रजब के हिस्से के जश्न इस दूसरे मिसरे पे होते रहे हैं जो आपको मैं इरसाल करने लगा हूं। असगर ने पैर रख दिया बैयत के हल्क पर, ऐसा हुआ सवार उतारा न जा सका। हाय हाय, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, ये तो आपने जश्न का माहौल बना दिया भाई, पूरे वाला क्या कहने हैं, कदर की है आपने। असगर ने पैर रख दिया, बजाहिर सबसे ज्यादा छोटा है। चौथा मिसरा सुनिए, मैं इंतजार नहीं करवाना चाहता, आप बेदार हैं। असगर ने पैर रख दिया बैयत के हल्क पर, ऐसा असगर का फजाइल भी है इसमें, इज्जत भी है, अजमत भी है, कुदरत भी है, लेकिन उससे ज्यादा मेरे नौजवान दोस्त जिनके पास एंड्रॉइड फोन्स हैं, एक मैसेज देने लगा हूं, अगर हो सके तो इसे सोशल मीडिया पे वायरल कीजिएगा, कयामत तक के लिए साहिल रजा का यह पैगाम काफी है। असगर ने पैर रख दिया बैयत के हल्क पर, असगर के नौकर बोलेंगे, ऐसा हुआ सवार उतारा ना जा सका, और मारेगा क्या यजीद सदाए हुसैन को, ओए असगर ही जब हुसैन का मारा ना जा। ओए होए होए, हाथ उठा के बोलो हैदरी, आपके क्या कहने, आपके क्या कहने, मारेगा क्या यजीद सदाए हुसैन को, असगर ही जब हुसैन का। मालिक आपको सेहत और सलामती अता फरमाए जी, बिस्मिल्लाह। असगर ही जब हुसैन का, और हुस्न और सौत में आपकी नजर करने लगा हूं। मैं शहजादे के एक दो कतार पढ़ता हूँ, दो शेर पढ़ूंगा नज़म के। हुस्न और सौत में, जाकिर अगर नसर ना करे बात से पहले बात ज़ाया हो जाती है, लेकिन मेरा कॉन्फिडेंस लेवल यहाँ आ गया है आपकी दुआ देख के, आपकी दाद देख के। हुस्न और सौत में आपकी नज़र करने लगा हूँ, मैं नज़म शुरू करने लगा था। हुस्न और सौत में हसास नजर आता है, हुस्न और सौत में, अल्लाह करे दूसरा मिसरा मेरा जाया ना हो, एक दुरूद मिल के बुलंद आवाज के साथ पढ़ दीजिए। एक दुरूद और पढ़ दीजिए बुलंद आवाज के साथ, पांच मिनट है जी मेरे पास। बिस्मिल्लाह, मालिक के बेहतरीन मदह खान तशरीफ ले आए, और मेरे भी पांच मिनट अभी हैं, तो उन्हीं पांच मिनट में मिंबर में आपके हवाले करता हूं। हुस्न और सौत में हसास नजर आता है, अपने शजरे का भी अक्कास नजर आता है। नहीं, जो आपका मयार है, जो शामिल नहीं हुए, मैंने पहले कहा मैं गालियां देने का आदि कोई नहीं, मालिक के मिंबर से बावजू हूं, मैंने कहा अपने शजरे का भी, अलामा साहब अपने शजरे का भी अक्कास नजर। भाई नजर में मिंबर, मालिक ड्यूटी कबूल फरमाए आपकी, हमने 10-15 मिनट के लिए आना होता है, आपकी तवील ड्यूटी है, मालिक कबूल फरमाए। अपने शजरे का भी, और ये शजरा कौन सा शजरा है जो नहीं बोले, असगर का शजरा वो शजरा है जिसमें अबू तालिब भी है, जिसमें अली भी है, जिसमें हसन भी है, जिसमें हुसैन भी है, जिसमें अकबर भी है, जिसमें कासिम भी है। मैं पढ़ता जाऊंगा, फिर मैं ही पढ़ता जाऊंगा, ये सारा शजरा एक मिसरे में मैंने पढ़ा है। इससे पहले अगर ये ख्याल सुना हो, हाथ बांध के कहता हूं, बेशक ना बोलिएगा, बात पसंद आए तब एक हाथ नहीं दोनों हाथ उठा के असगर की माँ का सलाम करना है। हुस्न और सौत में हसास नजर आता है, अपने शजरे का भी, हर अली वाला सर उठाए, अपने शजरे का भी अक्कास नजर आता है, और आमदे सूरत असगर पे कहा गाजी ने, वो ये तो झूले में ही अब्बास नजर आता। क्या बात है, सारे अली वाले बोलेंगे, हाँ।
मैंने अपनी डायरियां समेट ली, ये इस बात की दलील है कि मेरे पास आखिरी चार मिनट है। मैं बिला तमहीद मतला आप तक भेजने लगा हूं और तीन या चार अशार फजाइल पे ही मिंबर किबला के हवाले। लफ्जों का ये हजूम, आपसे दुआएं ले चुका हूं मैं, लफ्जों का ये हजूम अताए हुसैन है। यार मेरा सलाम है। अच्छा, मैंने कोई नसर नहीं की, आपने इसके बावजूद दाद दी है। चले, मैं आपको अपने साथ मिलाना चाहता हूं। देखिए, जब से दुनिया बनी है तब से अब तक न जाने कितनी किताबें लिखी जा चुकी हैं। जब तक दुनिया रहेगी जाने कितनी किताबें लिखी जाती रहेंगी। कोई नवाए वक्त में कालम लिखता है, कोई जंग में लिखता है, कोई एक्सप्रेस में लिखता है, कोई औसाफ में लिखता है, कोई बीबीसी का नुमाइंदा है, कोई वॉइस ऑफ अमेरिका का नुमाइंदा है, कोई नावल लिखता है, कोई ड्रामा लिखता है, कोई फिल्म लिखता है, कोई कहानी लिखता है, कुछ नफ्सियात पे लिखते हैं, कुछ मुआशियात पे लिखते हैं, और कुछ तो ऐसे हैं जो सिर्फ और सिर्फ ज़ातियात पे लिखते हैं। लेकिन मौला का गुलाम, मौला का नौकर, मौला का शायर हलालियों मवालियों और अदादारों की मौजूदगी में कह रहा है, बोलेगा वो जिसकी जुबान पर हुसैन लिखा जाएगा, कि लफ्जों का ये हजूम अताए हुसैन है, मैं भी मेरा कलम भी बराए हुसैन है। इससे बड़ा क्या नाज है, इससे बड़ा क्या शरफ है, इससे बड़ी क्या अता है, मैं भी मेरा कलम भी बराए हुसैन है। अगला शेर बिल्कुल तमहीद के बगैर पढ़ना है। जो यजीद पे तबर्रा अपना दीन समझता है अपना दाया हाथ उठाएगा। हाथ उठाओ यार, सारे हुसैन के नाम पे हाथ उठाना है। अब हाथ नीचे नहीं करना, तुम्हें हुसैन का वास्ता है। शेर पढ़ने लगा हूं, बात सीखो दोनों हाथ उठा के अली अली करना, बात सीख ना हो ये भी नीचे कर लेना। लफ्जों का ये हजूम अताए हुसैन है, मैं भी मेरा कलम भी बराए हुसैन है, और लानत बना के रख दिया नामे यजीद को, ये वाकया नहीं है सजाए हुसैन। क्या बात है, आपका हाथ बुलंद हुआ, हाथ उठा के बोलो हैदरी। तीन शेर मेरे और रह गए और इसी तेजी के साथ पढ़ने लगा हूं। ये वाकया नहीं है सजाए हुसैन है। गदीर साहब, अगला शेर पढ़ने से पहले मेरी तायद कीजिएगा। एक नजर तारीख पे डालते हैं। हजरत मूसा का एक असा था, पानी पे मारते पानी रस्ते देता, जमीन पे मारते चश्मे फूट पड़ते, फेंक देते अजदहा बन जाता, सांपों को निगल जाता। हजरत मूसा का असा हजरत मूसा के कहां कहां कैसे कैसे क्या क्या काम नहीं आया। और ये तो मूसा का असा था, ये मूसा का सहारा था। मैं हुसैन के असा की बात करने लगा हूँ, मैं हुसैन के सहारे की बात करने लगा हूँ। अली वालों, कायनात आज भी जिसके हाथ में खड़ी है, लफ्जों का ये हजूम अताए हुसैन है, मैं भी मेरा कलम भी बराए हुसैन है। और मौला का असा जहन में रखना, अगर इसके आसरे की जरूरत है फिर यहाँ भी बोलोगे, कब्र में भी बोलोगे। लफ्जों का ये हजूम अताए हुसैन है, मैं भी मेरा कलम भी बराए हुसैन है, और मौला को एतमाद है गाजी के हाथ पर, बाजू ये बावफा का असाए हुसैन। आपके क्या कहने, आपके क्या कहने भाई, मैं आपका ममनून हूं। बाजू ये बावफा का असाए हुसैन है, और करबो आपके क्या कहने। करबो बला से ठीक नहीं खुल्द की मिसाल। आप सलामत रहें। मैंने इतनी जल्दी की कि मैंने नसर नहीं की इस शेर की। जिसे पसंद आए बात वो बंदा मेरे साथ ज़रूर बोले। मेरी दुआ है जो करबला गया है बार बार जाए, जो नहीं गया मेरा मौला अभी बुलाए। लफ्ज़ों का ये हजूम अताए हुसैन है, मैं भी मेरा कलम भी बराए हुसैन है, और करबो बला से ठीक नहीं खुल्द की मिसाल, जन्नत से भी हसीन फजाए हुसैन है। आप सलामत रहे। अगला शेर भी ऐसे ही पढ़ने लगा हूँ। जन्नत से भी हसीन कितने बंदे हैं जो मेरे मौला को करीम मानते हैं, सारे मानते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। सबका अकीदा है, शिया सुन्नी भाइयों का अकीदा है। सिर्फ उसी बंदे से बात है जो मौला हुसैन को करीम मानता है। करीम की डेफिनेशन ही करने लगा, शेर भेजने लगा हूं। बात अच्छी लगे तो इसी अंदाज से बोलिएगा। लफ्जों का ये हजूम अताए हुसैन है, मैं भी मेरा कलम भी बराए हुसैन है, और हुर को मिली मुआफी तो कहने लगा ये हुर, तौहीद की रजा ही रजाए हुसैन है। अल्लाह अकबर। मैं बड़ी जल्दी कर रहा हूँ, आखिरी शेर मैं बड़ी जल्दी कर रहा हूं। हुर को मिली मुआफी। भाई नाजम मेंबर जब पहलू बदले ना तो बड़ा डेंजरस साइन होता है जाकिर के लिए। मैंने फौरन कह दिया जी आखिरी शेर। अब उन्होंने पहलू बदला है तो मैं भी बिल्कुल अपनी शक्ल बदलने लगा हूं, अलामा साहब को मेंबर देने लगा हूं। हाथ उठा के बोलो। अच्छा बुरे वाला वालों, ये शेर जो मैं पढ़ने लगा हूं ये सिर्फ शेर नहीं भाईजान, आप जानते हैं मेरी बख्शिश का बहाना है। आज तक जितना कलाम कहा है गदीरी साहब सारा एक तरफ है,
ये शेर एक तरफ है। करबला की तारीख से कौन वाकिफ नहीं है, उन्होंने दाढ़ियाँ भी रखी थीं, वो नमाज भी पढ़ते थे, वो रोज़ा भी रखते थे, वो हज भी करते थे, वो ज़कात भी देते थे, वो कुर्बानियाँ भी देते थे, हर शय मानते थे। नहीं मानते थे तो सिर्फ हुसैन को नहीं मानते थे, और तारीख शाहिद है, जिसने हुसैन को नहीं माना उसने कलमा नहीं माना, उसने कुरान नहीं माना, उसने अजान नहीं मानी, उसने नमाज नहीं मानी, उसने रोज़ा नहीं माना, उसने हज नहीं माना, उसने ज़कात नहीं मानी, उसने सलाम नहीं माना, उसने इस्लाम नहीं माना। उनके ख्याल में हुसैन का ताल्लुक नमाज से नहीं था, रोज़े से नहीं था, नाना से नहीं था। और मैं पूरी कायनात को बता देना चाहता हूँ कि नमाज क्या है, हज क्या है, ज़कात क्या है, दीन क्या है, दुरूद क्या है, दुरूद का वजूद क्या है। लफ्ज़ों का ये हजूम अताए हुसैन है, मैं भी मेरा कलम भी बराए हुसैन है। लानत बना के रख दिया नामे यजीद को, ये वाकया नहीं है सजाए हुसैन है। मौला को एतमाद है गाजी के हाथ पर, बाजू ये बावफा का आसाए हुसैन है। करबो बला से ठीक नहीं खुल्द की मिसाल, जन्नत से भी हसीन फजाए हुसैन है। हुर को मिली मुआफी तो कहने लगा ये हुर, तौहीद की रजा ही रजाए हुसैन है, तौहीद की रजा ही रजाए हुसैन है। अब कोई लाख फतवे लगाता है लगाता रहे, मरता है मर जाए, जलता है जल जाए, मैं अपना अकीदा अपने मौला की बारगाह में रखने लगा हूँ। हुसैन जिसकी कब्र में जरूरत है वो चुप नहीं रहेगा। लफ्जों का ये हजूम अताए हुसैन है, मैं भी मेरा कलम भी बराए हुसैन है। और मुल्ला ये बात सुन ले मेरी कान खोल के, ओए वो दीन ही नहीं जो सिवाय